हेलो गाइस, कैसे हो सब लोग। चलो भाई, आज मैं क्या सोच रहा था कि यार मेरे बाइक में क्या है, पीछे का जो ब्रेक है वो बहुत बज रहा है। मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से बज रहा है वो। बहुत ची ची चू चू करके आवाज़ आ रही है, तो मैंने सोचा क्या उसको सही करा के आता हूँ। मैं 2-3 सर्विस सेंटर्स पे पूछ के आया, तो उन्होंने बोला कि बाइक के जो पीछे में जो डिस्क के वो लगता है वो पूरा पूरा बदलेगा। अब देखते हैं कि क्या करेंगे वो, क्या नहीं करेंगे। तो आज मैं सर्विस सेंटर जाऊँगा और बाइक सही करा के आऊँगा कि क्या दिक्कत आ रही है। तो निकलते हैं फिर, है ना, आगे का आगे बताता हूँ। तो गाइस, उसमें बोला है कि इसको बदलना पड़ेगा। अब देखते हैं यार ये कितने का आएगा, क्या होगा, किस तरीके से होगा। और मुझे लगा कि ब्रेक फ्लूइड ख़त्म हो गया है, तो ये कल खोल के देखा था मैंने, तो ब्रेक फ्लूइड तो ठीक है, गाड़ी का कोई दिक्कत नहीं है। तो अब देखते हैं आगे क्या होगा यार, कितने का फटका पड़ेगा आज, ये बदलेगा या नहीं बदलेगा, ऐसे ही हो जाएगा। ये जो चीज़ है इसको रिपेयरिंग की ज़रूरत थी। इसके अंदर कुछ चीज़ जिस कारण वो डिस्क पे क्या बोलते हैं घिसा रही थी, इस कारण वो आवाज़ आ रही थी जो आपने आवाज़ सुनी थोड़ी देर पहले। तो इसको बदला लिया गया है, मतलब इसको रिपेयरिंग करवा ली गई है, तो इसके बाद अब आवाज़ नहीं आ रही है। और तो और जब मैं मेन सर्विस सेंटर जो ऑफिशियल सर्विस सेंटर है रॉयल एनफील्ड का, वहाँ पर गया तो उन्होंने कहा कि इसको बदलना पड़ेगा। अब ये मोटा मोटा आता है 3-4 हज़ार रुपये का समथिंग का, ठीक है। और इसको मैं रिपेयर करवा के आया हूँ, मतलब मैं नॉर्मल फिर दूसरी जगह गया क्योंकि वो तो रिपेयर करने को तैयार नहीं था, उन्होंने बोला इसको बदलना ही पड़ेगा। फिर मैं कहीं और थोड़ा सा रिपेयर करवाने गया तो उन्होंने मेरा ये काम 750 रुपये में कर दिया है। अभी देखता हूँ कब तक चलेगा ये, मुझे लगता है ये सही तो हो गया है, अभी आवाज़ तो बिल्कुल नहीं आ रही है। अब समझते हैं, क्योंकि अगर इसमें कुछ खराबी आएगी या इसको फिर बदलाना होगा तो जितना पैसा लगना होता तो लगना ही है। अभी सोचा कि मैं इतना ठीक हो जाए तो भाई कुछ इस प्रकार आपके हमारे भाई की गाड़ी सही हो गई। और बिफोर और आफ्टर डाल दिया है, देख लेना कि पहले आवाज़ किस तरीके की थी और अब आवाज़ किस तरीके की हो गई है। गाड़ी बिल्कुल सही है। अभी मैं थोड़े दिनों चला कर देखूंगा, फिर पता चलेगा कि कैसी क्या चल रही है, कोई और आवाज़ आएगी तो फिर जाएंगे उनके पास, क्योंकि वो भैया बोलेंगे कि आप वापस आ जाना, कोई दिक्कत नहीं है। और तो और अगर तुम्हारी गाड़ी में कोई समस्या हो या मतलब, क्योंकि नॉर्मली क्या है ना कि जैसे मैं जो ऑफिशियल सेंटर्स पे गया था, जो कि सर्विस सेंटर पे गया था, तो उन्होंने यार बिल्कुल बोल दिया था कि ये चीज़ बदलना ही पड़ेगी और इसके कुछ 3-4 हज़ार रुपये लगेंगे। तो मैं तो डर गया था कि यार वापस पैसा लग गए इस गाड़ी के। उसके बाद दूसरी जगह गया तो वहाँ पे वही बोले कि भैया 3-4 हज़ार रुपये लगेंगे और ये पूरा का पूरा बदलाएगा। फिर मैंने गूगल किया, मैंने सर्च किया, तो अब मुझे भी जगह मिली, तो मैंने वहाँ जाके पूछा उनसे, तो बोले भैया मैं 750-800 रुपये में आपका सही कर दूंगा। उन्होंने उस जगह उसको खोला और बाकायदा मेरे सामने खोला, मतलब मुझे लग रहा था कि यार किसी ऐसे सर्विस सेंटर में जाके दे रहा हूँ मैं तो कुछ दिक्कत ना हो जाए, मेरा ओरिजिनल पार्ट्स से निकाल ले वो, बट ऐसा कुछ नहीं हुआ। मेरे सामने ही खोली उन्होंने गाड़ी, मेरे सामने ही गाड़ी लगाई, कोई दिक्कत नहीं लगी मेरे को। और तो और अभी तक, और उसके बाद जब गाड़ी पूरी सही हो गई उसके बाद जो ओनर था वो बाकायदा मेरे साथ गाड़ी लेके कम से कम 1-1.5 किलोमीटर घूमा। उसने बताया कि भैया देख लो अब आवाज़ नहीं आ रही है, अगर फिर भी अब आवाज़ आए थोड़े टाइम बाद आए तो आप आ जाना, कोई दिक्कत नहीं है, अपन सही करवा देंगे। और तो मुझे बहुत अच्छा लगा, बिहेवियर बहुत अच्छा लगा। और अगर आपको भी अगर रॉयल एनफील्ड आपकी सही करवानी है और जो ऑफिशियल सर्विस सेंटर पे ना हो पा रही है, वो अगर ज़्यादा पैसा मांग रहे हैं, तो आप कमेंट कर देना, मैं उनका नंबर, उनका नाम और लोकेशन है वो बता दूंगा, तो आप वहाँ जाके सही करा सकते हो अपनी गाड़ी। बहुत बढ़िया सर्विसिंग है, कोई दिक्कत नहीं आती है। और अब देखते हैं कब तक चलेगी, मतलब जो 2-4 दिन तो मुझे लगता है कोई दिक्कत नहीं आएगी, और उसके बाद मुझे लगता है दिक्कत आएगी, क्योंकि वो बोलेंगे भैया कोई दिक्कत नहीं आएगी, बाकी गाड़ी बिल्कुल सही है। चलो, तो कल का कल वीडियो देखेंगे अब, है ना। चलो, और यहाँ तक मिलो तो आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। चलो, बाय बाय।